subscribe our channel and click on the bell icon। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही डरा देने वाले भूतहा घटना के बारे में, तो इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। एक लड़की जो अपने घर में बिल्कुल अकेली थी, उसके पेरेंट्स बाहर किसी काम से गए हुए थे और वो इस लड़की को समझा कर गए थे कि कोई भी आए तो दरवाज़ा मत खोलना और अगर डर लगे तो अपना हाथ पलंग के नीचे छोड़ देना, जिससे डॉगी तुम्हारे हाथ को चाटेगा, जिससे तुम्हें डर भी नहीं लगेगा और नींद भी आ जाएगी। अब वो लड़की अपने घर में बिल्कुल अकेली थी और उसने अपने मनोरंजन के लिए टीवी ऑन किया तो टीवी पर रिपोर्टर्स एक सीरियल किलर के बारे में बता रहे थे और कह रहे थे कि एक सीरियल किलर जेल से भाग गया है और बता रहे थे कि आप लोग घर से रात के समय बाहर न निकले और अपनी हिफाजत करें। तो लड़की बहुत ज़्यादा डर गई थी और सारे घर की खिड़कियां लगाने के लिए चली गई थी, लेकिन एक खिड़की उसे लग नहीं रही थी और उसने ऐसे ही खुला छोड़ दिया था और बेसमेंट में आकर अपने डॉगी को बुलाकर बिस्तर पर सोने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो बहुत डर गई थी। लेकिन वो सोने की कोशिश कर रही थी और वो सो भी गई, लेकिन अचानक उसकी नींद आधी रात को खुल गई। उसने सुना कि बाथरूम से बहुत ज़ोर ज़ोर से नल से पानी टपकने की आवाज़ें आ रही थी और वो आवाज़ें धीरे धीरे बढ़ रही थी। वो बहुत ज़्यादा डर गई थी, लेकिन उसके पास इतनी हिम्मत नहीं बची थी कि वो बाथरूम में जाकर चेक करे और उसने लाइट ऑन करने की कोशिश की जो उसके बेड के ठीक बगल में ही लैंप था, लेकिन वो लैंप खराब हो चुका था। तो उसने अपने पेरेंट्स के कहने जैसा ही किया। उसने अपना हाथ बेड के नीचे डाल दिया। उसका डॉगी उसके हाथ को चाटना शुरू कर दिया और फिर वो आराम से सो गई। जब वो सुबह उठी और नहाने के लिए बाथरूम में गई और शावर को ऑन कर रही थी, तो अचानक उसकी नज़र शावर के वायर से लटके हुए उसके डॉगी पर पड़ी। तो अपने डॉगी को शावर से लटका देख वो बहुत चौंक गई। उसी के खून से बाथरूम की दीवार पर लिखा था, "People can lick too।" तो क्या उस लड़की का हाथ चाटने वाला कोई डॉगी नहीं था तो फिर कौन था? अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद आती हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आने वाली वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें और कमेंट करके बताइए कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो पसंद आती हैं।